अगर आप BSF SCM की टाइपिंग सीखना चाहते हैं वो भी एकदम जीरो से, तो मैंने यूट्यूब पे प्लेलिस्ट बना रखी है पूरी BSF SCM की टाइपिंग की, आप जाके एक बार देखिएगा और देखिए आपको पूरा जीरो से समझाया मैंने, उसमें आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। अगर आप फिर भी आपको समझ में नहीं आता तो मेरा ऑफलाइन सेंटर है भारद्वाज कंप्यूटर सेंटर दौसा, जिसका एड्रेस आपको मिल जाएगा, ये है, आप एक बार नोट डाउन कर लीजिए। और ऑफलाइन सेंटर भी ज्वाइन कर सकते हो और ऑनलाइन सीखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट जरूर देखिए एक बार, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। और आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है तो दौसा कंप्यूटर वाला है, वो भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। BSF SCM में बहुत काम आएगा दोस्तों।